नमस्ते दोस्तों। सर्दी खांसी जुकाम और शरीर की इम्यूनिटी के लिए तुलसी का काढ़ा हमारे लिए वरदान का स्वरूप है। कोरोना काल के बाद भी हमें थोड़े थोड़े दिनों में ही सर्दी खांसी के लक्षण दिखने लग जाते हैं, जिसके लिए आपको तुलसी का काढ़ा पीना चाहिए। तुलसी दो तरह की होती है, एक होती है राम तुलसी और एक कृष्ण तुलसी, जिसमें से राम तुलसी नीले रंग की होती है और कृष्ण तुलसी काले रंग की होती है, डार्क नीले रंग की होती है। तुलसी के पत्ते का काढ़ा बना के जो भी पी लेगा उसको कभी भी सर्दी खांसी जुकाम या चिकनगुनिया नहीं हो सकता। और चिकनगुनिया के बाद ठीक होने वाली जो शिकायतें हो रही है, दर्द नहीं जा रहा, शरीर में कमजोरी है, एक दिन तुलसी का काढ़ा पी लो, सब चला जाएगा। तुलसी है ना, एंटीबायोटिक है, माने बुखार से होने वाली सारी तकलीफों की दवा। कभी भी बुखार आ जाए तो तुलसी का काढ़ा ले लो, और ज़्यादा बुखार आ जाए तो तुलसी के काढ़े में अदरक का रस मिलाओ, या तो सौंठ आती है ना, सौंठ डाल दो। और ज़्यादा तेज बुखार आ जाए तो काले पीपर या काली मिर्च मिलाओ। और ज़्यादा तेज बुखार आ जाए तो नीम की गिलोई मिला लो। और तेज बुखार आ जाए तो नीम के पेड़ की छाल का पाउडर मिला लो। कितना भी तेज बुखार हो, ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मेन है तुलसी। तुलसी का काढ़ा बनाने के लिए एक तपेले में 2 गिलास पानी डालो और उसे गर्म करो। बाद में उसे तुलसी के पत्ते और अदरक डालो। अगर आपको ज़्यादा सर्दी खांसी बुखार है तो नीम की गिलोय डालो, जिससे आपके शरीर में इम्यूनिटी आ जाएगी, आप स्वस्थ हो जाएंगे। जब तक पतीले का पानी 1/4 नहीं हो जाता तब तक उसे उबालो और उसे हल्का सा ठंडा कर लो, और बाद में तुलसी का काढ़ा तैयार है, उसे आप पी सकते हो। लेकिन मेन है तुलसी। तुलसी बेज है। होम्योपैथिक दवा में भी तुलसी का उपयोग बहुत है, और आयुर्वेद में तो अद्भुत है। उसका भरपूर इस्तेमाल आप करें जैसे जैसे कर सकते हैं। आपको अचंभा होगा कि त्वचा की बीमारियों में भी तुलसी के पत्ते से ठीक हो जाते हैं। अद्भुत है तुलसी। आप रखो इसे अपने घर में। जय हिंद।